नमस्कार दोस्तों, मैं रंजीत। मैं चंद्रेश। आपका स्वागत करते हैं फूडी माइंड यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज का हमारा जो चैलेंज रहेगा वो 10 दाबेली खाने का रहेगा, जिसमें से 5 मेरे को खानी है और 5 दाबेली चंद्रेश को खानी है। जो हमें 5 दाबेली खानी है वो 4 मिनट के अंदर खानी होगी, पर 4 मिनट में हमने एक ट्विस्ट रखा है। ट्विस्ट ये है कि हमें इस दाबेली खाने के पहले हमें इस कॉइन को घुमाना होगा, और जब तक ये कॉइन घूमेगा तब तक हम दाबेली खा सकते हैं, और जैसे ही कॉइन गिर जाएगा फिर से हमें इस कॉइन को घुमाना होगा, फिर हम दाबेली खा सकते हैं। और जो 4 मिनट में सबसे ज्यादा दाबेली खाएगा वो आज का विनर होगा। तो आशा करता हूँ आपको इस चैलेंज के बारे में पता चल गया होगा और आप पूरी तरह से समझ गए होंगे। तो हम फटाफट से अब दाबेली लाते हैं, फिर इस चैलेंज को हम स्टार्ट करते हैं। तो ये 5 दाबेली मेरे पास है और ये 5 दाबेली चंद्रेश के पास है। पर इस चैलेंज को हम 1 बाय 1 करेंगे। पहले इस चैलेंज को मैं कंप्लीट करूंगा, फिर चंद्रेश करेगा। तो मैंने 3 कॉइन ले लिए, एक आधे गिर जाए इसके लिए, और इसमें चटनी है। और अब इस चैलेंज को हम स्टार्ट करते हैं। 3, 2, 1 स्टार्ट। तो अब चंद्रेश की बारी है। मैंने 3 दाबेली खाई है। अगर चंद्रेश को जीतना है तो 3 से ऊपर थोड़ी भी दाबेली खानी होगी। अभी चंद्रेश की बारी, हम स्टार्ट करते हैं। 3, 2, 1 स्टार्ट।
मैंने खाई है 4 मिनट में 3 दाबेली। मैंने 4 मिनट में 2 दाबेली। तो इस चैलेंज को मैं जीत चुका हूँ और मैं हार। तो जैसा डिसाइड हुआ था, जो भी इस चैलेंज को हारेगा उसे पनिशमेंट मिलेगी। तो चंद्रेश आज के चैलेंज को हार चुका है, तो चंद्रेश को आज पनिशमेंट मिलेगी। और आज की जो पनिशमेंट रहेगी वो बहुत ही मजेदार होने वाली है। तो आज की जो पनिशमेंट है वो है ये अदरक खाना। तो ये चंद्रेश अब ये पूरा अदरक खा जाएगा। पूरा नहीं, जितना डिसाइड हुआ था इतना ही। पूरा खा लो। हाँ, इसमें लाल हो जाएगी। तो इतना अदरक चंद्रेश को खाना है, बिना छिलका छिले, और वो भी चबा के। देखो ऊपर चूकू बार बार बोल करना। पहले पानी में पानी। और खाना है थोड़ा थोड़ा। हो गया। तो हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें। अगर हमें कुछ सुझाव देना चाहते तो हमें कमेंट में लिख के जरूर बताना। और अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।